नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको तुलसी के गुणकारी लाभ बताऊंगी, जिसको आप अपनाकर अपने घर में बच्चे हों, चाहे आपके बड़े हों या फिर बुज़ुर्ग हों, सभी को लाभ मिलता है। इसमें आप देखते हो जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं 3 साल के या 4 साल के, क्योंकि उनसे छोटे बच्चों को, छोटी उम्र के बच्चों के लिए मैं कोई भी होम रेमेडी नहीं बताना चाहूँगी। 4 से 4 साल या 3.5 साल का जो बच्चा होता है, आप देखते हो कई बार उसे उल्टियाँ आने लगती हैं, या फिर वो बच्चा बहुत खांसता है, रात को ज़्यादातर बहुत खांसी होती है, बच्चे को उल्टियाँ कर देता है दूध पीने के बाद या कुछ भी, तो आप तुरंत डॉक्टर के पास भागते हैं। आप कम से कम 1 दिन या 2 दिन ये करके देखिए, आप तुरंत जो है इसमें फ़ायदा देखेंगे। आप तुलसी के पत्ते लीजिए, जब भी बच्चा उल्टी करता है उसको धो लीजिए 2-3 पत्तों को, और 3.5 से 4 साल के बच्चे को 2 या 3 पत्ते तुलसी के खाने को दीजिए। आप देखेंगे कि तुरंत बच्चे की उल्टी बंद हो जाएगी। जब भी बच्चा उल्टी करे आप यही कीजिए। आप 1 से 2 बार करेंगे और आप देखेंगे कितना फ़ायदा मिलेगा कि बच्चा उल्टी करना बंद कर देगा। उसके बाद अगर बच्चे को रात में खूब खांसी होती है तो पेरेंट्स क्या करते हैं, जाके मेडिसिन ले आते हैं, कोई आराम नहीं मिलता, 6 दिन 5 दिन बच्चा खांसता रहता है। पर आप ये करके देखिए, आपको खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। ये सभी के लिए होता है, 3.5 साल से या 4 साल से ऊपर के बच्चे, 3.5 साल 4 साल या उससे ऊपर के कोई भी बुज़ुर्ग को भी ये फ़ायदा करता है। जो ओल्ड एज होते हैं, खांसते हैं, उनके लिए क्या करना है, आपको अदरक लेना है, थोड़ी सी तुलसी लेनी है, काली मिर्च लेनी है और शहद, ये चीज़ें चाहिए। फिर क्या करना है आपको कि थोड़ी सी अदरक, 4-5 काली मिर्च, 4 छोटा बच्चा है तो या बड़ा भी है तो इतना ही क्वांटिटी आपको रखनी है। 4-5 काली मिर्च, थोड़ी सी अदरक, 3-4 जो है तुलसी के पत्ते, और इसको कूट लीजिए अच्छे से। इतना कूटिए कि जब आप इसका जो पेस्ट होता है, अगर उसको आप हथेली पे रखो और जैसे ही आप प्रेस करोगे तो उसमें से खूब सारा रस निकल के आएगा। अब आपको क्या करना है, इस रस को कटोरी में रख लेना है और उसके बाद आप थोड़ा सा आधा चम्मच या आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा शहद ले लीजिए, क्योंकि ये जो है पेस्ट थोड़ा कड़वा हो जाता है, तो शहद फ़ायदेमंद भी है और थोड़ा पेस्ट को मीठा करता है। इस वजह से आप आधे चम्मच से ज़्यादा शहद ले लीजिए और उस पेस्ट में मिला दीजिए। मिलाने के बाद इसी पेस्ट को हल्का सा आप गुनगुना कर लीजिए, गैस पर रखकर उसको हल्का सा गरम कीजिए। आप देखेंगे उसको जैसे ही आप गरम करेंगे, उसको चलाते रहिए तो हल्का रेडिश लाल कलर आ जाएगा उस पेस्ट में। बस उसके बाद आप फ्लेम को बंद कर दीजिए। उसके बाद जैसे ही वो हल्का सा ठंडा हो जाए तो उस पेस्ट को, अगर 3.5 से 4 साल का बच्चा है तो आधी चम्मच उस पेस्ट को उस बच्चे को दीजिए, हल्का गुनगुना। और अगर बड़े हैं तो उनको कम से कम 1 चम्मच या 1.5 चम्मच दीजिए। आप देखेंगे चाहे बुज़ुर्ग हो या किसी को भी खांसी आए, उसमें इंस्टेंट आराम मिलता है और हमारे शरीर को ये ठंड में फ़ायदा भी बहुत करता है। तो आप ये करके देखिए। अगर बच्चे को उल्टी आती है सिर्फ, तो तुलसी की 3-4 पत्तियाँ धोकर दीजिए बच्चे को। और अगर खांसी आती है रात को तो आप किसी दवाई के पीछे मत भागिए। तुलसी बहुत ज़्यादा गुणकारी है, बहुत ज़्यादा लाभ देगी, नुकसान भी नहीं है। तो आप ये करके देखिए, आपके बच्चे को बहुत आराम मिलेगा 3.5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए। अगर पसंद आई हो वीडियो तो थैंक यू, लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।